अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है जी? ठीक फिर तबीयत सब ठीक। मैं हमारे माज और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल माज मलिक ऑफिशियल 44। तो दोस्तों, ये ज़मीन जो है हमने कमांद काश्त के लिए बचा के रखी थी। तो यहाँ पर गन्ना काश्त करेंगे। अभी ये ट्रैक्टर से हम खिले निकाल रहे हैं। खिले निकालेंगे, फिर इन खिलों में जो है बिजारा कमांद का वो डाला जाता है। ठीक है, तो ये ट्रैक्टर अभी निकालेगा, आप वीडियो को देखते रहें। ये देखें जी, खिले निकलने का अमल, इस तरह से खिले निकाले जाते हैं। ये कमाद के खिले निकले हैं। इन खिलों के अंदर जो है वो बिचारा डाला जाए कमाद का। इतना छोटी कर सके ना तले हुए का ना वैसे तले वेस का ना हां तले वेस का ना बस सही है नहीं करी चला बाकी ले चेक के थाने अगर से हम समझ के ना साला हां मेरे से पक्का फिर